हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू पेरेंटिंग इंडिया। दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि बच्चों को सर्दी ज़ुकाम कितनी जल्दी हो जाता है, स्पेशली 1 साल से छोटे बच्चों को, क्योंकि उनकी इम्यूनिटी बहुत वीक होती है। स्पेशली ठंड के मौसम में या मौसम चेंज होते समय सर्दी ज़ुकाम बच्चों को बहुत जल्दी हो जाता है। तो आज इस वीडियो में हम बताएंगे कि बच्चों को इस सर्दी ज़ुकाम से कैसे छुटकारा दिलाया जाए। तो दोस्तों, शुरू करते हैं ये वीडियो। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप हमारी सभी वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो दोस्तों, शुरू करते हैं ये वीडियो। सर्दी ज़ुकाम से बचने का जो एक सबसे अच्छा तरीका है बच्चों के लिए वो है जायफल। जायफल का सिरप बना के बच्चों को दीजिए, इससे बच्चों की सर्दी ज़ुकाम बहुत जल्दी सही हो जाएगा। लेकिन अगर आपके बच्चे की एज 6 मंथ से कम है तो उस केस में आपको कैसे ये सिरप बच्चे को देना है ये हम आपको बताएंगे, क्योंकि 6 मंथ से छोटे बच्चे को हम कुछ भी खाने को नहीं दे सकते हैं। जायफल एक बहुत ही अच्छी रेमेडी है। ये बच्चों की सर्दी खांसी में तो मदद करती ही है, बल्कि ये उनके पेट को भी अच्छा रखती है। बच्चे को गैस अगर हो रही है तो उस केस में भी जायफल बहुत मदद करता है। बच्चे को जायफल से नींद बहुत अच्छी आती है और बच्चे की भूख भी बढ़ जाती है। लेकिन इसकी कितनी मात्रा किस एज के बच्चे को आपको देनी है ये आगे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। जायफल का सिरप बनाने का तरीका है, आप एक जायफल लीजिए, उसे अच्छे से धो लीजिए। बट्टा लीजिए एक, वो भी अच्छे से धो लीजिए और 1 चम्मच बॉइल्ड पानी लीजिए। बॉइल्ड पानी को बट्टे पे डालिए और जायफल को घिसिए। आप देखेंगे कि जायफल को घिसने से एक पेस्ट सा बन जाएगा। आप इसे चम्मच पे उठा लीजिए। 6 महीने से बड़े बच्चे को आपको 0.5 ml बच्चे को देना है। गर्मी के मौसम में आप 1 टाइम दीजिए सिर्फ 0.5 ml। ठंड के मौसम में आप 2 टाइम दे सकते हैं 0.5 ml 6 मंथ से बड़े बच्चे को। इसे देने का तरीका है, आप इसमें थोड़ा सा पानी मिलाइए, क्योंकि ये बहुत तीखा होता है, बच्चा ऐसा नहीं खा पाएगा। उसमें थोड़ा पानी मिलाइए, फिर बच्चे को खिला दीजिए। बहुत से लोग इसे घी में भून के भी देते हैं बच्चे को, लेकिन उसकी एज भी 6 मंथ से ऊपर के बच्चे को ही आपको वो देना है। अगर आपका बच्चा 6 महीने से छोटा है तो उस केस में ये जो पेस्ट बना है वो बच्चे के माथे पे लगाना है आपको और सीने पे लगाना है। इससे भी बच्चे की सर्दी ज़ुकाम बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। तो 6 मंथ से छोटे बच्चे को आपको माथे और सीने पे लगाना है सर्दी ज़ुकाम के केस में, और 6 मंथ से बड़े बच्चे को आपको इस तरह से जैसे बताया है वीडियो में वैसे खिला सकते हैं आप। अब बात करते हैं कि बच्चे को कब नहीं देना है जायफल। तो उसका आंसर है, जब बच्चे को बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है, यानी गर्मी की वजह से बच्चा परेशान है, उस केस में आपको जायफल बच्चे को नहीं देना, क्योंकि ये गर्म होता है। इसलिए उस केस में आप बच्चे को ये मत दीजिए। और दिन में आप इसे कभी भी दे सकते हैं। अगर आप रात के समय देते हैं तो बच्चा बहुत आराम से सोएगा। 2-3 दिन में ही ये बच्चे की सर्दी खांसी को एकदम से ठीक कर देगा। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी और अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। थैंक यू दोस्तों।